हाउस वाइफ नहीं, होम मेकर कहते हैं। घर बनाती है भाई। घर को संभालना आसान नहीं होता। हमारी माँ हो, बहन हो, बीवी हो, हमें कभी घर में काम करने वाली औरतों का काम दिखता ही नहीं। सुबह सब घर वालों से पहले उठना, रात के बिखरे हुए घर को फिर से सजा देना, सबकी अलग अलग खाने की ख्वाहिशों को पूरा करना, खुद सबसे बाद में खाना और कभी कभी भूखे भी रह जाना, क्या ये आसान है? दिन भर इधर से उधर चलते रहना, सबकी आवाज पर तैयार रहना, 2 घड़ी भर भी ठीक से आराम ना करना, सबसे पहले उठना और सबके बाद में सोना, क्या ये आसान है? बाहर नौकरी करने वाले को अवार्ड प्रमोशंस मिल जाते हैं, लेकिन इन लोगों के लिए घर वालों की खुशी एक अवार्ड होती है। कभी ये कहकर उन पर जुल्म ना किया करो कि हाउस वाइफ है, कुछ नहीं करती। ये कहा करो कि होम मेकर है, सब कुछ करती है, पूरा घर संभालती है। मेरी